दोस्तों, मुन्ना सुबह अपना बैग लेकर स्कूल जा रहा था। तभी रास्ते में उसे एक आइसक्रीम वाला मिलता है और मुन्ना आइसक्रीम लेने लगता है। आइसक्रीम पुरानी होने के कारण उसमें कीड़े चल रहे थे। फिर भी वह आदमी मुन्ना को आइसक्रीम दे देता है। मुन्ना मजे से आइसक्रीम खाता हुआ स्कूल पहुंच जाता है और क्लास में बैठ जाता है। थोड़ी देर बाद मुन्ना का पेट फूल जाता है और जोर से दर्द करने लगता है। यह देखकर क्लास टीचर जल्दी से एम्बुलेंस को बुला लेती है और मुन्ना को हॉस्पिटल ले जाती है। डॉक्टर मुन्ना का ऑपरेशन करते हैं तो मुन्ना के पेट से कीड़े निकलने लग जाते हैं और कीड़े पूरे हॉस्पिटल में फैल जाते हैं। फिर मुन्ना के साथ कुछ ऐसा होता है जिसे देखने से पहले अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते हैं तो वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब करो तथा कमेंट बॉक्स में बताओ कि 4+2 कितना होता है। दोस्तों, बाद में मुन्ना की मम्मी वहाँ आ जाती हैं और एक स्प्रे छिड़क कर सभी कीड़ों को मार देती हैं और मुन्ना फिर से ठीक हो जाता है।